क्या चाहिए? गाड़ी, गाड़ी है। गाड़ी की आवाज़ से इतना डरने की क्या जरूरत है? ट्रेन की आवाज़ है। उधर नहीं जाओ बेटा, उधर नहीं जाओ, धूप है सोना, उधर नहीं चाहिए। चलिए तो उधर नहीं जा, उधर नहीं जाते बेटा। आओ तो इधर पापा आ रहे हैं, आइए तो पापा, आइए तो पापा बोले पापा, पापा इधर देखो, इधर देखो। पापा किधर है पापा?